तो जी फ्रेंड्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम। मैं आपको बता दूं आज की इस वीडियो में ये है ओरछा रेलवे स्टेशन का फ्रंट व्यू। एंड फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं वीडियो अभी हटाना नहीं, वीडियो में बहुत भयंकर वाला ट्विस्ट आने वाला है। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि मेरे व्यूज अभी आजकल आ नहीं रहे हैं, तो यार आप लोग कुछ करो जिससे मेरे व्यू आ जाए। सो यार, जो ट्विस्ट है ना वो अभी आने वाला है, तो चलो काउंट करते हैं। 3, 2, 1। कहां से आते हैं ये?